टू द चैनल मिस्टर ब्रेन। तो आज भी मैं आपको ऐसे अमेजिंग 5 फैक्ट्स बताऊंगा। तो चलते हैं फिर फैक्ट नंबर 1 पे। क्या आपको पता है एक मैटर है वो कितने पार्टिकल से बना होता है? एटम्स, मॉलिक्यूल, एलिमेंट्स। लेकिन लाइट तो मैटर है ही नहीं। तो जी आपके सामने आंसर है कि लाइट भी छोटे पार्टिकल से बना होता है जिसे हम कहते हैं फोटॉन्स। तो लाइट इज मेड अप ऑफ स्मॉलेस्ट पार्टिकल कॉल्ड फोटॉन्स। तो फैक्ट नंबर 2, आप जब आप अपनी हड्डी चटकाते हैं तो फिर असल में वो होता क्या है? जो चटकता है, जो आवाज़ आती है, असल में वो नाइट्रोजन गैस के जो बबल्स होते हैं वो बर्स्ट करते हैं। जी हाँ, द साउंड यू हेयर व्हेन यू क्रैक योर नकल्स इज एक्चुअली द साउंड ऑफ नाइट्रोजन गैस बबल्स बर्स्टिंग। तो फैक्ट नंबर 3, क्या आपको पता है आपकी ह्यूमन बॉडी, हमारी बॉडी में सबसे बिगेस्ट मसल कौन सी है? जी हाँ, ग्लूटियोस मैक्सिमस, जिसको हम बुटॉक भी कहते हैं। तो ये हिप साइड से होते हुए जाती है। तो द बिगेस्ट मसल ऑफ द ह्यूमन बॉडी इज ग्लूटियोस मैक्सिमस। फैक्ट नंबर 4, क्या आपको पता है एक छोटा सा कलर स्टार का हमें कितना बड़ा आइडिया दे सकता है? जी हाँ, द कलर ऑफ अ स्टार कैन गिव एन आइडिया कि कितने उसमें मास है, कितनी ल्यूमिनोसिटी है और बहुत सारे इंटरेस्टिंग डेटा। तो फैक्ट नंबर 5, क्या आपको पता है डायमंड जो एक प्रीशियस नॉन मेटल है वो पहले कहाँ डिस्कवर हुआ था? जी हाँ, डायमंड्स वर फर्स्ट डिस्कवर्ड इन इंडिया। ये आपके लिए था एक बोनस फैक्ट। और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हमारे चैनल।